Hello students, welcome back to my channel. Today is discuss Embragricia from Elensky note. First of all, common name को देखते हैं. एम्ब्रा एम्ब्रोसिएला, एम्ब्रा मेरिटिमा, सक्सिनियम ग्रीसी, एम्ब्रा ग्रीस और एम्बर सुगंधा इंडियन नेम है. ये इंडियन में इसको नाम से जानते हैं, एम्बर सुगंधा. इसका टोटल 5 कॉमन नेम है और यह बहुत इंपॉर्टेंट है. AIPT में पूछता भी है ये नाम से कौन सा मेडिसिन है, उसको मैच द फॉलोइंग में भी दे देता है कभी कभी. चलिए, इसका कॉमन नेम हो देख लिया हम लोग. फैमिली देख लेते हैं. फैमिली क्या है? नसोड्स है. इधर यहाँ पे दिया हुआ है. एक स्पर्म व्हेल है. ये कहाँ मिलेगा? समुद्र के किनारे आपको मिल जाएगा फ्लोटिंग करते हुए. एक होता है टेस्टलेस, होता है वैक्सी, होता है और ये एरोमेटिक होता है. इससे परफ्यूम भी बनाया जाता है, मेडिसिन बनाया जाता है, बहुत कॉस्टली होता है. चलिए एक एक करके इसका सिम्टम देखते हैं. फॉर चिल्ड्रेन, बच्चों में, स्पेशली यंग गर्ल हु आर एक्साइटेबल, बहुत ज़्यादा उत्तेजित रहेगी. अधिकतर हम गर्ल में, लड़कियों में देखते हैं इस सिम्टम्स को, और गर्ल में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है. नर्वस एंड वीक, बहुत ज़्यादा ही नर्वस रहेगी और कमज़ोर रहेगी. नर्वस एफेक्शंस ऑफ ओल्ड पीपल, ओल्ड पीपल में भी देखते हैं नर्वस एफेक्शंस, उसमें भी बहुत अच्छा वर्क है. नर्व्स वर्न आउट, नर्व इसका क्या होगा? थका हुआ रहेगा. नर्व का बहुत इसका मेन एक्शन होता है. इस सब का नर्व क्या होता है? कोई किसी का थका हुआ रहेगा, कोई इसके एक्साइटेड रहेगा. लीन थीन इमासिएटेड पर्सन हु टेक कोल्ड इजली, लीन थीन इमासिएटेड रहेगा पर्सन हु टेक कोल्ड इजली, और ठंडे चीज़ों से तुरंत अफेक्टेड हो जाएगा. चाहे ठंडा पानी पी ले या ठंडा कुछ फल खा ले, उससे क्या होता है? इजली, या तो कोल्ड वेदर भी हो सकता है, उससे तुरंत इजली अफेक्टेड हो जाएगा. इसको सर्दी खांसी जुकाम भी आ सकता है. ग्रेट सैडनेस, बहुत ज़्यादा इसको उदासी रहेगा. सिट्स फॉर डे वीपिंग, पूरे दिन वह बैठकर रोता है या रोती है. आफ्टर बिजनेस एम्ब्रासमेंट, बिजनेस कोई एम्ब्रासमेंट हो गया है, ठीक है. जैसे क्या एम्ब्रासमेंट का मतलब लेते हैं, कोई परेशानी हो गया, कोई घबराहट हो गया, कोई चिंतित हो गया बिजनेस की वजह से, तो अनएबल टू स्लीप, वह सो नहीं पाएगा. मस्ट गेट अप, रात के जग जाएगा. एक्टिया है, सीपिया में भी देखते हैं. रेनुला, रेनुला कैसा होता है? जो टंग के नीचे जो होता है, ये होगा टंग के नीचे सैलिवरी ग्लैंड होता है. इसके डक्ट में ये ऑब्स्ट्रक्शन के कारण क्या होता है? इसमें सलाइवा एक्युमुलेशन हो जाता है. और जो फ्रॉग देखे हैं, फ्रॉग के जो साइड में जो बोलते समय में जो फूलता है, सेम इसी से लिया गया है रेनुला वर्ड. विथ फिटेड ब्रेथ, उसके साथ क्या होता है? बहुत बदबूदार उसको ब्रेथिंग हुआ, सांस लेना. सेंसेशन ऑफ कोल्डनेस इन एब्डोमेन, उसको ऐसा सेंसेशन लगता है पेट में ठंडापन आ गया है, एकदम पेट ठंडा हो गया है. द प्रेजेंस ऑफ ओदर इवन द नर्स इज अनबियरेबल ड्यूरिंग स्टूल. अब प्रेजेंस, अब देखिए जब स्टूल के समय में क्या होता है, जब स्टूल करने जाता है तो उसको बर्दाश्त नहीं होता कि कोई भी वहाँ पे खड़ा रहे. इवन नर्स, यहाँ तक कि नर्स भी अगर वहाँ पे खड़ा रहेगी तो क्या होगा? उसको पैखाना नहीं हो पाएगा. और फ्रीक्वेंट, उसी की वजह से क्या होता है? बार बार जाना चाहता है. इनइफेक्चुअल डिजायर, उसको हमेशा बार बार इच्छा रहती है हम स्टूल करें. और जब वहाँ पे कोई प्रेजेंस हो जाएगा, किसी को देख लेगा, तो उसका स्टूल नहीं हो पाएगा. विच मेक्स हर नॉक्सियस, और उससे बहुत ज़्यादा वो चिंतित रहेगा. डिस्चार्ज ऑफ ब्लड बिटवीन द पीरियड, मेंस जो होता है इसका रेगुलर रहेगा, लेकिन बीच बीच में क्या होगा? इसका डिस्चार्ज होगा.
क्यों डिस्चार्ज होता है? एट एवरी लिटिल एक्सीडेंट, कोई भी छोटा छोटा एक्सीडेंट को ऐसे क्या होता है, इसका डिस्चार्ज बीच बीच में होने लगेगा ब्लड का। आफ्टर लॉन्ग वॉकिंग, कुछ लंबे समय तक चल देगी तब भी होने लगेगा। आफ्टर एवरी हार्ड स्टूल, यहाँ तक कि प्रत्येक हार्ड स्टूल के बाद इसको देखने को मिले। पैखाना अगर करा हो जाएगा तब भी इसको ब्लीडिंग होने लगेगा। और भी कोई एक्सीडेंट हो सकता है, जैसे दौड़ने से भी हो सकता है, कूदने से भी हो सकता है, जंपिंग से भी हो सकता है। ईटीसी लगाया है, ईटीसी मतलब क्या होता है, बहुत कुछ हो सकता है, कोई भी लिटिल छोटा छोटा एक्सीडेंट देखने को मिलेगा। लिकोरिया कैसा होगा, इसका थिक होगा, ब्लू वाइट होगा, म्यूकस, स्पेशली और ओनली एट नाइट। यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट चीज़ है लिकोरिया, इसका कैसा होगा, थिक होगा, ब्लू लाइक होगा, और जब होगा तो रात में होगा, दिन में नहीं होगा। ठीक है, देखिए कस्टिकम है, मर्कसोल है शायद, एसिड नाइट्रिक है, वायोलेंट कॉफ, कॉफ इसका कैसे होगा, वायोलेंट होगा, इन स्पाज्मोडिक पैरोक्सिज्म। स्पाज्मोडिक पैरोक्सिज्म में क्या होता है, वायलेंट कफ होगा, अचानक होगा, एकाएक होगा, विथ इरेक्टेशन, उसके साथ क्या आएगा, ढकार आएगा, एंड हॉर्सनेस, उसका वॉइस क्या होगा, मोटा हो जाएगा। ओर्स कैसे बढ़ जाएगा, टॉकिंग से, बात करने से, रीडिंग से, रीडिंग अगर जोर से रीडिंग दे रहा है, बुक या कुछ पेपर कुछ भी पढ़ेगा तो उसको ये सिम्टम्स बढ़ जाएगा कफिंग का। डोरेसरा भी है, फास्फोरस भी है। इवनिंग विदाउट, इवनिंग में नहीं होगा क्या, तो मॉर्निंग विथ एक्सपेक्ट्रेशन। एक्सपेक्ट्रेशन जो कफ जो आएगा म्यूकस के साथ जो आएगा वो मॉर्निंग में ज़्यादा रहेगा और शाम में नहीं रहेगा। शाम में अगर खांसी होगा तो उसके साथ बलगम नहीं आएगा और मॉर्निंग में उसके साथ बलगम आएगा। हायसामस भी है। हुपिंग कफ देख लेते हैं, हुपिंग कफ बट विदाउट क्राउलिंग इंस्पायरेशन। हुपिंग कफ इसका कैसा होगा, जो कि खांसी लगातार उसका खांसी होगा। हुपिंग कफ मतलब लगातार कुत्ते वाला जैसे खांसी होता है, बट विदाउट क्राउलिंग इंस्पायरेशन, लेकिन उसके साथ एक चीज़ सिम्टम ये रहेगा, ये क्राउलिंग जो इंस्पायरेशन होता है, जिसे सांस लेने पर क्या होता है, एक आवाज़ होता है, जो भी जिसको भी खांसी कफ हुआ है, सांस लेने पर एक आवाज़ होता है जो कि उसमें नहीं देखने को मिलेगा। शोरगुल वाला सांस जो होता है, सांस लेने में शोरगुल होता है लंग्स में या ट्रैकिया में साए साए करके आवाज़ आता है, लेकिन इसमें नहीं आएगा। हुपिंग कफ के दौरान भी एकदम इसका ट्रैकिया लंग्स एकदम क्लियर रहेगा, कोई आवाज़ नहीं आएगा। रिलेशन देख लेते हैं, सिमिलर टू एक्टिया है, एसाफोइटा है, कोका है, इग्नेशिया है, मॉस्कस है, फास्फोरस है, वेलेरियाना है। एग्रावेशन कैसे होगा इसका, वार्म ड्रिंक, कोई गर्म चीज़ पी लेगा। वार्म रूम, यहाँ तक गर्म रूम से भी, म्यूजिक से, लेइंग डाउन, यहाँ तक कि कोई जैसे ही वो लेइंग डाउन होगा तब भी, रीडिंग पढ़ने से, और टॉकिंग लाउड, पढ़ने से या बोलने से, जोर से बोलेगा तो इसका कंप्लेन बढ़ जाएगा। द प्रेजेंस ऑफ अदर या मेनी पीपुल्स, प्रेजेंस ऑफ मेनी पीपुल्स, अगर आदमी कोई भी है या ज़्यादा आदमी है उसके प्रेजेंस में इसका कंप्लेन बढ़ जाएगा। आफ्टर वॉकिंग, चलने से भी इसका कंप्लेन बढ़ जाएगा। एम्लोडेशन देख लेते हैं कैसे इसको आराम मिलता है। आफ्टर ईटिंग, जब वो खाना खा लेगा तब इसको आराम मिलेगा। कोल्ड एयर, ठंडा पानी पिएगा तब इसको आराम मिलेगा। कोल्ड फूड, कोई ठंडा खाना खा लेगा तब भी आराम मिलेगा। एंड ड्रिंक्स, कोल्ड फूड या ड्रिंक कोई भी करेगा तो उसको आराम मिलेगा। राइजिंग फ्रॉम द बेड, जब बेड से उठेगा तो इसको आराम मिलेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। नेक्स्ट मेडिसिन हम एमन कार्ब को देखेंगे।